पार्टी के जलगांव के सांसद है विद्यमान उनके साथ पातुरा के है कार्यकर्ता है वो बड़ी संख्या में आए शिवसेना में शिवसेना परिवार में प्रवेश करें नाराज होती आज साढ़े बारह बजे बारह साढ़े बारह बजे मातोश्री के ये कार्यक्रम होगा का उनके प्रवेश का शिवसेना पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे जी के उपस्थिति में उम्मेश पाटिल जी और उनके सभी साथी आज पार्टी में प्रवेश लेंगे पार्टी से जुड़ जाएंगे और उनके ऊपर पार्टी की जिम्मेदारी दी जाएगी पतझड़ की शुरुआत देखते आप सब <laughs> पतझड़ नहीं है पूरा पेड़ ही टूटने वाला है नीचे से जो जड़े होती है ना वो जड़े ईडी और सीबीआई की है पार्टी की नहीं है तो पूरे जड़ से ही उनका अपने आप को जो महावृक्ष बताते हैं वो गिरने वाला है हाँ बोला सर उमेश पाटिल आज पक्ष में प्रवेश करता है मनोने का प्रयत्न बावन कुछ मात्र पक्ष प्रवेश लोकसभा निवडणुकीच्या तोंडावर असा मोठा पक्ष प्रवेश आणखी काही तसे प्रवेश भारतीय जनता पक्षाचे जळगावचे विद्यमान खासदार श्री उमेश पाटीलजी आणि त्यांच्या बरोबर त्यांचे अनेक सहकारी ज्या करण पवार आहेत नगराध्यक्ष किंवा इतर काही अशा पद्धतीचे पदाधिकारी आहेत मार्केट फेडरेशन असेल कृषी उत्पन्न बाजार समिती त्यातले पदाधिकारी उद्धव पाटलांचे सहकारी हे मोठ्या संख्येनं आज मातोश्रीवर बारा वाजता शिवसेना पक्षप्रमुख उद्धव ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखाली शिवसेना परिवारात प्रवेश करतात त्यांच्या प्रवेशामुळं जळगाव लोकसभा निवडणूक ही अधिक रंगतदार आणि शिवसेनेला विजयाच्या दिशेनं हमखास घेऊन जाणारा हा आजचा प्रवेश आम्ही देखेंगे पार्टी चीफ डिसाइड करेगे नाही जाहीर केलेलं नाही पण शिवसेना पक्षप्रमुख आज उद्याकडे लवकरच उमेदवार जाहीर करतील आणि तुम्हाला कळेल की निवडणूक कोण लढत आहे जळगावमध्ये पण उमेश पाटील यांच्या प्रवेशानं जळगावची शिवसेना ही मजबूतीनं पुढे जाईल त्यांची ताकद शिवसेनेची ताकद एकत्र येईल आणि जळगावात शिवसेनेचा खासदार या वेळेला प्रथमच जळगावातून लोकसभेवर निवडून जाईल याच्या विषय आमच्या मनात शंका नाही कोण देता, देता, देता नारा हा भाजप भाजप आता काही दिवसांनी नारा द्यायचाही लायकीचा राहणार नाही नारे द्यायला त्यांना झालं काय देवदान नारे मोदी नारे देत होते अखंड हिंदुस्थान करू पाक व्याप्त काश्मीर हिंदुस्थानात आणू चिला धडा शिकवू हा दिले ना नारे एक नार्यांचं पुस्तक काढलं पाहिजे हे नारे कोणाला देत आहे आणि नारायात फरक आहे आमच्या गर्जन आहेत आमच्या वाघाच्या डरकाळ आहेत त्यांचे नारे आहेत

राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की है एनसीपी की है अगर दोनों में कुछ निर्णय होता है उनका निर्णय है लेकिन बड़े नेता सर विपक्ष तो के पिछले दस सालों में पच्चीस जिन नेताओं पर भ्रष्टाचार के आरोप थे उनमें से को को या या तो, या तो तो क्लीन चिट मिल गई फिर क्लोजर रिपोर्ट फाइल कर दी गई आप बीजेपी ज्वाइन करने के बाद ये तो लड़ाई है ना भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी जी की मोदी जी ने कल कहा है ना भाषण में मैं भ्रष्टाचारियों से लड़ना चाहता हूं और इंडिया गठबंधन जो है भ्रष्टाचारियों को बचाना चाहते हैं ये उल्टा करना चाहिए मोदी जी ने कहना चाहिए कि मैं भ्रष्टाचारियों को बचाना चाहता हूं मेरे पार्टी में लेकर और इंडिया गठबंधन जो है वो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ना चाहते हैं आज पूरे देश के भ्रष्टाचारी अपने पार्टी में लेकर मोदी जी भ्रष्टाचार से लड़ना चाहते हैं ये कौन सा तरीका है कल देखना देखा आपने संजय सिंह को सुप्रीम कोर्ट ने जो जमानत दी है उसमें ईडी की नहीं मोदी के मोदी सरकार और बीजेपी की पोल खोल दी है आप किस तरह से गलत तरीके से अपने विरोधियों को ईडी का इस्तेमाल करके जेल में बंद करते हो लेकिन अब ये समय आया है धीरे धीरे आपको पता चलेगा ये कितने गंदे लोग थे जो सरकार चला आहे आम्हाला आम्ही त्या सामन्याचं स्वागत करतो आम्हाला हाच सामना पाहिजे आम्हाला हाच सामना पाहिजे उदय सामंत म्हणतात शिंदे किरण हुन सामंतांनी मला त्याच्याविषयी काय माहित नाही पण पुन्हा एकदा रत्नागिरी सिंधुदुर्ग मतदार मतदारसंघातून विनायक राऊत हे शिवसेनेचे खासदार म्हणून विक्रमी मताधिक्यानं लोकसभेत निवडून जातील आणि शिवसेनेच्या विजयाची परंपरा तिथे कायम राहील याविषयी कोकणी जनतेच्या मनात आणि आमच्या मनात अजिबात शंका नाही दस देश जल ही रहा भ्रष्टाचार के सांप्रदायिकता के आग में कहा है देश देश इतना कमजोर हुआ है दस साल में तो राहुल गांधी जी ने झूठ क्या कहा है राहुल गांधी जी ने सच कहा है चलिए तो ठीक है उनका नाम जो है वो चाइना ने चेंज कर दिया गया है उसके ऊपर हमने लिखा है प्रधानमंत्री जी उसके ऊपर बात नहीं करेंगे देश की राष्ट्रीय सुरक्षा है राष्ट्रीय मुद्दा है चाहे मणिपुर हो चाहे अरुणाचल हो चाहे कश्मीरी पंडितों की घर वापसी हो मोदी जी ने उनके भाषण में चुनाव प्रचार के भाषण में अब तक उनके ऊपर एक वाक्य एक, एक सेंटेंस भी बोला है कि कौन से प्रधानमंत्री है जो देश की समस्या के ऊपर बात नहीं करते और अपने विरोधी के ऊपर बात करते सिर्फ उदय निवडणूक आयोगाने पत्र दिलं होतं ठीक आहे त्यांना विचार साहेबांना उदय सामंत यांनी आठ आमदार आहेत ते आकडा चुकलाय ऐंशी आमदार असतील तिसऱ्या ऐंशी आमदार असतील बरं का आपल्या घरात आपल्या भावाकडे आधी पहा म्हणावं तिसऱ्या सर्व पंतप्रधान नरेंद्र मोदी को दी गई है काफी बड़ा है क्या कारण हो सकता है विरोधक जो है वो एक चेहरा चुनाव के, के नतीजे आने दीजिए फिर ये चेहरा कहाँ जाता है आपको पता चलेगा झोला लेकर जाना है उनको तो कहाँ जाना है वो मार्ग उनको स्वीकारना है इंडिया आगड़ी का अभी तो चेहरा सही नहीं है कोई जरूरत नहीं है चेहरे की एक चेहरा दस साल हमने देखा है लोग उब चुके हैं तो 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 ये तो चेहरा वापस नहीं आएगा ये डरावना चेहरा है देश के लिए लोग डरते तो हैं उनका चेहरा देख कर लेके जिस तरह से जो कैश देखिए जो लड़ने वाले है जो संघर्ष करने वाले है जो मोदी जी को सवाल पूछेंगे उनके ऊपर ईडी सीबीआई लगने वाले है संजय सिंह के ऊपर लगी केजरीवाल के ऊपर लगी मनीष सिसोदिया के ऊपर लगी सत्येंद्र जैन के ऊपर लगी संजय राउत के ऊपर लगी नवाब मलिक के ऊपर लगी सबके ऊपर ईडी लगेगी सीबीआई लगी लेकिन जो डर गया वो मर गया ये देश है अगर इस देश को बचाना है तो हमको लड़ना होगा डरना नहीं होगा गर्जा हिंदुस्तान चैनल ला सब्सक्राइब करा आ ताजा घड़ा मुड़ी जाने बेल आईकॉन वर प्रेस करा